ये है एक बिल्कुल नया फ्रिज। क्या होगा जब हम इस फ्रिज को पूरा वीआईपी बॉम्ब से भरकर ब्लास्ट कर देंगे? क्या हमारा फ्रिज बच पाएगा या पूरा तबाह हो जाएगा? तो पहले हमने फ्रिज को खोल लिया और इसमें वीआईपी बॉम्ब्स भर लेते हैं। तो अब फाइनली हमने सारे वीआईपी बॉम्ब्स को भर लिया है और अब हम इस फ्रिज को ब्लास्ट करने वाले हैं। लेकिन वो देखने से पहले अगर आप भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके एक अच्छा सा कॉमेंट करते हो तो आपको भी मिल सकता है कुछ नहीं। अब जो आपको चाहिए वो टेलीग्राम पर मिलेगा, तो टेलीग्राम चैनल का लिंक पिन कमेंट्स में है। तो सोचो मत, जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके एक अच्छा सा कमेंट कर दो। तो जब हमने फ्रिज को ब्लास्ट किया तो आप देख सकते हो हमारे फ्रिज का क्या हाल हो गया।